खजाना चैनल इस्लामियात एम सी क्यूज़ के बीस अहम सवाल लेके आपकी खदमत में हाजिर जो हर नौकरी के इम्तहान में बार बार दोहराए जाते हैं सवाल कौन सा मजहब इंसान को पैदाइशी तौर पर गुनागार ठहराता है ऑप्शन ए बुद्ध मत ऑप्शन बी ईसाइत ऑप्शन सी हिंदू मत ऑप्शन डी यहूदियत जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन बी ईसाइत मजहब ईसाइत इंसान को पैदाइशी तौर पर गुनागार ठहराता है सवाल ये किसने कहा कि मजहब के, के बगैर साइंस लंगड़ी है और मजहब साइंस के बगैर अंधा है ऑप्शन ए आइंस्टाइन ऑप्शन बी अल्लामा इकबाल ऑप्शन सी नतशे ऑप्शन डी गबन जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन सी नत्शे नत्शे ने कहा था कि मजहब के बग़ैर साइंस लंगड़ी है और मजहब साइंस के बग़ैर अंधा है सवाल मशहूर इस्लामी यूनिवर्सिटी जामतुल अजहर कहाँ वाकया है ऑप्शन ए फलस्तान ऑप्शन बी शाम ऑप्शन सी उर्दन ऑप्शन डी मिसर जवाब देने के लिए आपके पास 10 सेकेंड है जवाब ऑप्शन डी मिसर मशहूर इस्लामी यूनिवर्सिटी जामत अलज़हर मिसर में वाक़ है सवाल इंसानों का वो तबका जो खुदा को तस्लीम नहीं करता क्या कहलाता है ऑप्शन ए खारिज ऑप्शन बी मल्लिक ऑप्शन सी मुलहद, ऑप्शन डी मोहद। जवाब देने के लिए आपके पास 10 सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन सी मुलिद इंसानों का वो तबका जो खुदा को तस्लीम नहीं करता मुलहद कहलाता है सवाल किताब फिलासफा के मुसनफ़ कौन है ऑप्शन ए अलमादर्दी ऑप्शन बी इबन खुलदून ऑप्शन सी इबन रश्त ऑप्शन डी इमाम गजाली जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड है जवाब ऑप्शन डी इमाम ग़ज़ाली किताब तहफतुल तहफतुलफिलासफा के मुसनफ इमाम गजाली हैं सवाल किस मगरबी मुफक्र ने हर इंसानी अमल का महरक जिन्स के जज्बे को करार दिया ऑप्शन ए फ़्राइड, ऑप्शन बी लाक ऑप्शन सी हाबिज़ ऑप्शन डी रूसो जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड है जवाब ऑप्शन ए फ्राइड सवाल किताब इस्लाम में हलाल हराम के मुसन्फ़ कौन हैं ऑप्शन ए इमाम गजाली ऑप्शन बी यूसुफ अल अलकरज़ानवी ऑप्शन सी गुलाम जिलानी बर्क ऑप्शन डी निजातल्ला सदीकी जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं जवाब ऑप्शन बी यूसुफ अल करजानवी किताब इस्लाम में हलाल हराम के मुसन्फ़ यूसुफ अल करजानवी हैं सवाल तीसरी सलीबी जंग में ईसाई फौजियों की सरबराही कौन कर रहा था ऑप्शन ए स्टीफन ऑप्शन बी ऑर्नल्ड ऑप्शन सी चर्चल ऑप्शन डी रिचर्ड जवाब देने के लिए आपके पास 10 सेकंड हैं जवाब ऑप्शन आप डी रिचर्ड तीसरी सलीबी जंग में ईसाई फ़ौजियों की सरबराही रिचर्ड कर रहा था सवाल अहल किताब के ज़बिये के बारे में इस्लामी तलीमत क्या हैं ऑप्शन ए हलाल ऑप्शन बी इसार ऑप्शन सी हराम ऑप्शन डी इन में से कोई नहीं जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकंड हैं जवाब ऑप्शन आप, ए हलाल एहली किताब के ज़बिये को हलाल तस्वर किया जाता है सवाल हिटलर का ताल्लुक किस मुल्क से था ऑप्शन ए इटली ऑप्शन बी जर्मनी ऑप्शन सी फ्रांस ऑप्शन डी जापान जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन बी जर्मनी हिटलर का ताल्लुक जर्मनी से था सवाल खला किन हरूफ में शामिल है ऑप्शन ए एरूफ कामला ऑप्शन बी हरूफ नाकिसा ऑप्शन सी हरूफ मुशाबा बिलफेल ऑप्शन डी हरूफ जार जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन डी हरूफ जार लफ्स खला हरूफ जार में शामिल है सवाल लफ्स मुशायरा किस बाप से है ऑप्शन ए मफाला ऑप्शन बी तफ़ील ऑप्शन सी अफआल ऑप्शन डी इन में से कोई नहीं जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन ए मफ आला लफ्ज़ मुशायरा मफ आला बाप से ताल्लुक रखता है सवाल लफ्ज़ उम्मत की जमा क्या है ऑप्शन ए उम्मतें ऑप्शन बी इमाम ऑप्शन सी उम ऑप्शन डी आइमां जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन सी उमम लफ्ज उम्मत की जमा उमम है सवाल एक सहाबी ने कौन सी सूरत सबाय मलकात के साथ आवेजा की थी ऑप्शन ए सर फ़तः ऑप्शन बी ऑप्शन सी शुरह कोसर ऑप्शन डी जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकंड हैं जवाब ऑप्शन सी शुरह कौसर सवाल किस सुरह को सुनकर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तन रो पड़े और फरमाया इसमें रसूल्ला सल्ला वसम के वसाल की खबर है ऑप्शन ए फजर ऑप्शन बी सर नसर ऑप्शन सी सुरह मोहम्मद ऑप्शन डी सुरह नास जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन बी सूरह नसर सवाल नवासब मजारा कितने हैं ऑप्शन ए आठ ऑप्शन बी ऑप्शन सी चार ऑप्शन डी दो जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन सी चार नवासिब मजारा चार हैं सवाल जालूद को किस नबी ने कत्ल किया ऑप्शन ए हज़रत मूसा आलाम ऑप्शन बी हजरत सलमान ऑप्शन सी हज़रत दाऊद ऑप्शन डी हजरत यूसुफ जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड हैं। जवाब ऑप्शन सी हज़रत दाऊदल जालूद को हज़रत दाऊदल ने कत्ल किया सवाल अरब ख़तरे का लान कैसे करते थे ऑप्शन ए आग लगाकर, ऑप्शन बी तालियां पीटकर, ऑप्शन सी ढोल बजाकर ऑप्शन डी इनमें से कोई भी नहीं जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकंड हैं। जवाब ऑप्शन सी ढोल बजाकर अरब खतरे का ऐलान ढोल बजाकर करते सवाल मूसा का लफ्जी मतलब क्या है ऑप्शन ए पानी से निकला हुआ ऑप्शन बी पाक ऑप्शन सी कलाम करने वाला ऑप्शन डी मुआज जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड है जवाब ऑप्शन ए पानी से निकला हुआ मूसा का लफ्जी मतलब पानी से निकला हुआ है सवाल नजरान के ईसाइयों को हिजाज से किसने निकाला था ऑप्शन ए हज़रत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताली ऑप्शन बी हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताली ऑप्शन सी हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह ताल ऑप्शन डी हजरत अली रजी अल्लाह जवाब देने के लिए आपके पास दस सेकेंड है आप ऑप्शन सी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अनहा निजरान के ईसाइयों को हिजाज से हजरत उमर फारूक रजी ताला तह ने निकाला था अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताज़ा वीडियो हासिल करने के लिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए आपका शुक्रिया